तो गाइस वेलकम बैक टू अवर चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी। आज की वीडियो में दोस्तों बताऊंगा, अगर आपको भी फायरबोल्ट हल्क स्मार्ट वॉच में प्रॉब्लम आ रही है कि जो कंट्रोल वॉल्यूम होती है, वॉल्यूम कंट्रोल नहीं हो रही है, जब आपकी जो कॉल आ रही है तो साउंड बहुत ज़्यादा ही आ रही है, तो इसको कैसे कम किया जाए या इसको साइलेंट किया जाए, आज की वीडियो में बताऊँगा। तो कुछ स्टेप्स बताऊँगा जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले हमने जो फायरबोल्ट के स्मार्ट वॉचेस को जिसको कनेक्ट किया ब्लूटूथ से, तो हमें ब्लूटूथ पे आ जाना है। तो ब्लूटूथ पे आने के बाद हमें जो जिस पे कनेक्ट किया उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो मेरा कनेक्टेड है वॉच, तो आपको भी एक बार कनेक्ट कर लेनी है। कनेक्ट करने के बाद इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा एक नया पेज ओपन होगा। ये डिस्कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है, पर डिस्कनेक्ट नहीं करना है, हमें इसकी सेटिंग पे जाना है। तो यहाँ पे सेटिंग पे आ जाते हैं। सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के ऑप्शन शो हो रहे हैं, जैसे फ़ोन कॉल्स, मीडिया, ऑडियो। तो सबसे पहले जो AAC कोड है इसको ऑफ कर रखें, क्योंकि इससे ऑडियो की क्वालिटी और बढ़ जाती है। तो हमें यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी कम करनी है, क्योंकि आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसको ऑफ ही रखना है। और एब्सोल्यूट वॉल्यूम है, जब आप बैकग्राउंड में अपनी जो फाइल है उसके म्यूज़िक के लिए होता है, इसको भी ऑफ़ कर देना आपको। इसके बाद आपको क्या होता है, यहाँ पे फ़ोन कॉल्स का एक ऑप्शन है, तो इसकी जो ऑडियो है आपको उसको ऑफ़ कर देना है। इसकी ऑडियो ऑफ़ करने के बाद हमें ये दो या तीन ऑप्शन है, इन तीनों की ऑडियो को ऑफ़ कर देना है। ये सब करने के बाद हमें एक बार ट्राई करना है कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई या नहीं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो एक बार आपको लास्ट में अनपेयर करके ट्राई करना है। अनपेयर करने से आपके जो अगर कॉल आएगी तो आपके मोबाइल में आवाज़ सुनाई देगी, ना कि आपकी स्मार्ट वॉच में। तो एक बार अनपेयर करके ट्राई कीजिएगा। मेरे में तो सॉल्व हो गई थी ये प्रॉब्लम। अपने डिवाइस में एक बार चेक कर लेना है आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।